फकीरों जैसी हालत की खुद पे तरस ना आता है, ले दिया महंगा फोन खुद टूटा हुआ वो चलाता है, खाता नहीं खाना वक्त पे हमारे लिए, करता खुश रहने का नाटक असल में आंसू बहाता है। खड़ी धूप में काम करके क्यों चमड़ी को जलाया पापा, मेहनत खा खा के जीना तूने ही सिखाया पापा। माना तेरी आंखों की कम हो गई रोशनी, रोशन मंजिल का रास्ता तूने ही दिखाया पापा। ना जाने क्यों रहता तुझे खोने का डर, टूट चुका